चैनल पे ऐसा नया नया वीडियो आता ही रहता है। गाइस बाद में हम बात करते हैं, ये चैम्बर इसके ऊपर रहता है, बीच में जो चैम्बर रहता है वो ये है। इसमें ये रहा गियर स्टॉपर, इसको गियर स्टॉपर बोलते हैं, इससे गियर चेंज होते हैं। और यहीं पे गियर फ्रॉग का जोर रहता है। और ये रहा ऑयल पंप, यहीं पे रहता है, ऑयल फिल्टर यहीं पे रहता है। और यहीं पे गाइज ये वाला पार्ट मेन चैम्बर के ऊपर आएगा, वो सारा हम फिटिंग करने वाले हैं यही वीडियो में। और गाइज ये रहा हमारा क्लच चैम्बर था, जो कि सबसे ऊपर रहता है क्लच साइड, आप देख सकते हो इस टाइप से कुछ। ये भी पूरा क्लीन